गाड़ी नंबर 1, 2, 6 यात्रियों कृपया ध्यान दीजिए। कोच बालाघाट से होकर जाने वाली गाड़ी नंबर 1, 2, 6, 2, 5 तिरुवनंतपुरम न्यू दिल्ली केरला सुपरफास्ट एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 8 पर आ रही है। Your attention please. Train number 12625 Thiruvananthapuram New Delhi Kerala Superfast Express via Kottayam Balaghat is just arriving on platform number 1. यात्रियों कृपया ध्यान दीजिए। कोटयम बालाघाट से होकर जाने वाली गाड़ी नंबर 1, 2, 6, 2, 5 तिरुवनंतपुरम न्यू दिल्ली केरला सुपरफास्ट एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 8